नमस्ते तो भाई, तो आज मैं बनाने वाला हूँ, खुद ही दिखाते हैं। ये बस मैं यहाँ से चालू करूँगा क्योंकि ये मैंने 5 ऑनलाइन बना दी तो मुझे ये बनाने का बिल्कुल मन नहीं करे, इसलिए मैं यहाँ से चालू करूँगा। और अनफॉर्चुनेटली मुझे ये वीडियो 3 या 4 पार्ट में तो डिवाइड करनी होगी, तो प्लीज़ है इसमें बहुत प्यार दिखाना, लाइक एम तो कितनी भी लाइक हो मेरे लिए ठीक है, और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो शेयर भी कर देना। लेट्स स्टार्ट। हाँ कमेंट ज़रूर से कर देना, ठीक है। और लेट्स स्टार्ट। तो पहले के लिए मैंने कुछ कर दिया है, इसके लिए ऊपर मुझे लगाना होगा ये, और मुझे लेना पड़ेगा ये। पहले यार इसमें ना बहुत देखना पड़ता है क्या किसके लिए चाहिए होता है। इसमें बहुत थोड़ा सा गैप छोड़ रखा है, इसमें मुझे भी थोड़ा सा ही गैप छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आगे अरे यार थोड़ा एक्यूरेसी कम जाएगी, ठीक है। जल्दी मुझे जल्दी करना पड़ेगा कि अगर मैं ऐसे ही बनाते रहूँगा ना, मैं बना ही नहीं पाऊँगा फिर। ये पता नहीं कौन सी वर्ड है, इसमें भाई बहुत सारी वर्ड दे रखी है। मैं आपको बताऊँ तो इसमें पूरे 57 वर्ड्स है, मतलब 56 है, मगर आखिरी में जो है ना, इस पे जो एग बना हुआ है वो है बनाने के लिए। फिर अब ये हमारी हो चुकी है कंप्लीट। मैंने ये बनाई थी तो अब मुझे बनानी होगी ये वाली। ये एक्चुअली मेरे हिसाब से 7वीं है, मगर आप लोगों की अगर वीडियो में देखा जाए तो ये मेरी दूसरी है। इसके लिए पहले हमें ये 2 लेने होंगे ऐसे कांगड़ा, और इसको कुछ इस प्रकार से लगाना होगा। तो मुझे इन दोनों कुछ इस प्रकार से लगाना होगा। अब मुझे लेना है ये बड़ा वाला, और फिर ये एक्चुअली मैंने नोटिस किया कि ये जो है ना, ये और इसका दूसरा भाई ये बहुत काम में हो रहे हैं, बहुत इम्पोर्टेंट है। ये दोनों यूज़ हो रहे हैं। और फिर इसको उल्टा लगाना पड़ेगा, फिर मुझे इसको ऐसे लगाना पड़ेगा, और फिर एक बड़ा वाला स्क्वायर लेना पड़ेगा। व्हाट? अच्छा, बड़ा वाला स्क्वायर कुछ ऐसा लगाना होगा, ठीक है। और यहाँ पे लगाना होगा, ओके मैंने गलत लगा दिया, इसको ऐसा लगाना है, और मुझे ये लगाना होगा। थोड़ा सा टेढ़ा बन गया मगर कोई नहीं, हमारे साथ और हमारी बर्ड हो चुकी है कंप्लीट, दूसरी बर्ड भी कंप्लीट। ये भाई मैं कोशिश बस 10-15 मिनट की बनाऊँगा। अब है हमारी तीसरी, हमारी 8वीं, मतलब 200, मतलब जो भी कहो, पेज हो गया। अब ये हैं, इसके लिए मुझे बॉडी सिस्टम, भाई मैं कुछ बोलना नहीं चाहता। चलो, तो पहले इसके लिए मुझे ये लेना पड़ेगा 90 डिग्री एंगल में, इसको एक्यूरेट बिल्कुल खड़ा करना पड़ेगा। फिर मुझे ये लेने होंगे ये दो लेने होंगे, इसको ऐसे लगाना होगा। ये तो सीधा है, मगर इसमें ये ओके। हाँ ऐसा ठीक है। मुझे लेना होगा ये, मुझे ये लगा देना होगा। अब मुझे लेना है ये, पहले से लगाना दे रहे ओके। नहीं, मुझे ये लेना होगा, मुझे इसको एंड पे लगाना होगा ऐसे,
और फिर मुझे लेना होगा क्या, हाँ ये, फिर मुझे लेना होगा इसका जुड़वा भाई, फिर हाँ ये रहा, और तब लगा कि ये भी कंप्लीट हो। भाई फ़ोन गिर गया था, बच गया। चलो एक पेज ख़त्म हो गया। अब हम आते हैं 9वें मतलब चौथे पर, नहीं कितने हो गए, 1 2 3 चौथे पर। इसके लिए मुझे लेना होगा ये, इसको ऐसे सेट कर देना है। अब मुझे लेना होगा कुछ ये मुझे ऐसे लगाना है, अच्छा हाँ ऐसे लगाना है मुझे कुछ। और अब मुझे लेना होगा ये मुझे कुछ इस प्रकार में लगाना होगा, थोड़ा सा गैप छोड़ देना है। और मुझे यहाँ पे लगाना है ये, तो इसके लिए इतनी जगह तो काफ़ी होगी, नहीं इतनी नहीं, या इतनी जगह चाहिए इसके लिए मुझे। अभी मैंने ये पूरा छोड़ दिया। अब मुझे लेना होगा ये बहुत देर बाद आया है। अब मुझे लेना होगा ये बड़ा वाला। मुझे ये कैसे फिट करना है, मुझे इसको कुछ ऐसे फिट करना है, और यहाँ पे मुझे फिट करना है ये, और इस प्रकार से मेरा ये कंप्लीट हो चुका है पैर का, ये रहा। तो हमारी अभी 4 कंप्लीट हो चुकी हैं। तो भाई 4 कंप्लीट हो चुकी है, मैं कोशिश करूँगा 10 तक तो कर ही दूँ, या फिर 7 या 6 तक, क्योंकि मैं इस वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता हूँ। ऑलरेडी रात हो गई है, इसलिए मैं ये रात में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब मुझे बनानी होगी 5वीं ये वाली। फिर मुझे लेना होगा ये, जो कि मैं लगा दूँगा ऐसे, हाँ 90 डिग्री, कुछ उल्टे टाइप 90 डिग्री टाइप लगाना होगा। और फिर मुझे ये फिट कर देना होगा इस पर, और मुझे लेना है ये, जो कि मैं इसमें लगा दिया। और अब ये अच्छा अब मुझे लेना होगा ये, और फिर लगाना होगा ये, ओके। अब फिर ये करना होगा फिर मुझे, ओह बाहर निकल गया ये, तो इतना बड़ा हो गया। और मेरी ये भी चिड़िया कंप्लीट हो चुकी है। अभी मुझे बनाने भी है, जो कि मेरी है 6ठी। मैं एक्चुअली 7 या 7 बना डालूँगा इसमें, मतलब ओके चलो। अरे भाई ये क्या हो रहा है, मुझे इसके लिए तो भाई ये रुक ही नहीं रहा। मुझे इसके लिए लेना होगा ये, इसको ऐसे कर देना होगा, कुछ ऐसे उल्टी 90 डिग्री के तरह। और ये पिछली बार जैसी है कुछ वैसा थोड़ा सेट होगा ये। मुझे इसको यहाँ पे सेट कर देना है, फिर ये वाला, और फिर मुझे लेना होगा यहाँ से ये, यहाँ से फिट कर देना है, उल्टा फिट कर देना है। फिर मुझे लेना होगा इसका जुड़वा भाई, जो कि है ये, और ये फिर हमें ये लेना होगा, और ये। तो हमारी ये चीज़ें भी खत्म हो चुकी है यार। मैं चलता हूँ और मिलता हूँ आप लोगों को, तब तक के लिए